हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों। मैं डॉक्टर सपना साठे, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज देखते हैं बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम जिसका नाम है कफ यानी खांसी। कफ ये क्यों होता है, किस वजह से होता है, ये देखेंगे। जब आदमी अपनी सांस की नली से बाहर बलगम फेंकने की कोशिश करता है, उसे खांसी कहते हैं। यानी when person tries to throw out mucus from the trachea, it is called cough. ये क्यों होता है, ये हम देखेंगे। सबसे पहला कारण है लंग इन्फेक्शन, दूसरा है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, थर्ड है लंग डिजीजेस, यानी लंग इन्फेक्शन में ही वो आ जाता है। थर्ड है कार्डियक फेल्यूर, अस्थमेटिक प्रॉब्लम एंड एक्सपोजर टू कोल्ड मीन्स कॉमन कोल्ड, यानी सर्दी में हो सकता है। इट इज वेरी कॉमन प्रॉब्लम. It occurs mostly in cold season and rainy season when the foreign particles enter through nasal or oral passage in the respiratory system. ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है सर्दियों के दिनों में, जब कीटाणु जो है वो हमारे सांस या नाक से, मुंह या नाक से अंदर जाते हैं हमारे सांस की नली में, तब ये देखने को मिलता है। और हम वो रिफ्लेक्स एक्शन करते हैं उन्हें बाहर फेंकने के लिए, उसे कफ कहा जाता है। अब देखेंगे इसके होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। बहुत ही इफेक्टिव ट्रीटमेंट है होम्योपैथी में कफ के लिए। सबसे पहला है काली बीच 30. It is very useful when the cough occurs mostly in midnight and patient cannot sleep properly. ये तब बहुत इफेक्टिव है जब खांसी जो है वो रात को बढ़ जाए और पेशेंट अच्छी तरह से सो नहीं पाता, वो बार बार उठ के खांसता रहता है। नेक्स्ट है हायोसाइनस 30. When there is a sticky cough in the throat and there is a fullness in chest. हायोसाइनस तब इफेक्टिव है जब कफ जो है, बलगम जो है वो स्टिकी है, चिपचिपाता है और छाती में भरापन लगना, जैसे कि छाती में बहुत सारा कफ है, बहुत बलगम है, तब ये बहुत इफेक्टिव है। नेक्स्ट है रूमेक्स 30. When exposed to common cold due to cold exposure, cough occurs. यानी जब खांसी ठंड में आने के कारण से बढ़ जाए, तब रूमेक्स 30 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आपको क्या करना है, होम्योपैथिक शॉप से 100 ml की खाली शीशी लानी है। ये तीनों दवाइयां इक्वल अमाउंट में डालनी है, अच्छे से सकशन करनी है और बुजुर्ग बड़ों में 2 बूंद 1-1 घंटे में दीजिए और बच्चों को 1 बूंद 1-1 घंटे में दीजिए। Give 2 drops 1 hourly in elders and 1 drop 1 hourly in children. Along with this, you have to take Drosera 200 in the morning. इस दवाई के साथ हमें ड्रोसेरा 200 सुबह सुबह लेनी है, 2 बूंदे सुबह। आशा करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा। थैंक यू।